माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको बताने जा रहे हैं स्प्लेंडर के इंजन के बारे में। ये गाड़ी पहले और दूसरे गियर में बहुत तेज़ आवाज़ कर रही थी, खर खर टाइप में बहुत प्रॉब्लम कर रही थी। ये हमारे सौरभ भाई की गाड़ी है, ये इस पर ड्यूटी जाते हैं। बहुत लक्की गाड़ी उनकी, बहुत प्यार करते हैं इसे। तो आज हमारे पास लाए कि भैया ये गाड़ी प्रॉब्लम कर रही है। मैंने भी गाड़ी चला के देखी, पहले गियर में दूसरे गियर में आवाज़ कर रही थी बहुत। ये देखिए इसकी ये साफ्ट हिल रही है, ये देखिए इसमें प्ले है साफ्ट में। ये देखिए आप देख सकते हैं कितनी प्ले है इसमें। ये पहले और दूसरे गियर में काफ़ी तेज़ी से आवाज़ कर रही थी गाड़ी, खर टाइप में। हमने इसे ओपन किया, हम इसका पूरा इंजन खोलेंगे। ये इसमें हम गिरारियाँ डालेंगे, बेयरिंग भी इसमें हम चेंज करेंगे ताकि इसमें साउंड अच्छा आ सके। इसमें हम क्लच प्लेट भी इंस्टॉल करेंगे, क्लच प्लेट भी हमारी ख़राब हो चुकी है। ये देखिए ये इसमें से ये लेदर छूट रहा है, तो समझो ये ख़राब हो चुकी है, घिस चुकी हैं। ये पिकअप नहीं लेंगे, हम इसे चेंज करेंगे। ये देखिए ये हमारे अप सेंटर है, ये तो हमारे ठीक है। अभी ये तो हमारे अप सेंटर ठीक है। हम इसमें इसका काम करेंगे, इंजन का काम करेंगे बहुत अच्छी तरह से। चलो हम अभी इस गाड़ी को फिट करते हैं। इसमें हम ये बेयरिंग भी डालेंगे, ये हम इसमें बेयरिंग फिट करेंगे। एक्सल की मदद से हम ये बेयरिंग को ठोकेंगे। ये हमारी बेयरिंग बैठ चुकी है। ये बेयरिंग टूट गई थी, बहुत डैमेज हो गई थी, इसलिए गैर इसकी आवाज़ कर रहे थे ज़्यादा। हमने गेयर बक्सा भी इसका चेंज किया है। हमने इसमें गेयर बक्सा भी चेंज किया है क्योंकि उसमें प्रॉब्लम थी, इसलिए हमने वो चेंज किया है। रिक्स नहीं, हम इसमें रिक्स नहीं ले सकते। गेयर बक्से में बार बार गाड़ी खोलनी पड़ती है। फिर कस्टमर जब हमें पैसे दे रहा है पूरे, तो हम गाड़ी को एक ही बार में फिट करेंगे ना। ये हमने पूरा गेयर बक्सा इसका चेंज किया है, A to Z सारी गिरारियाँ हमने ये चेक करके लगाई हैं, अच्छी तरह से फिट करेंगे इसे। ये हमारा सिलेक्टर है, ये भी हमने चेंज किया है। ये हम सेकेंड हैंड सामान लेके आए थे। देखिए ये हमारा गेयर बक्सा तैयार है। ये हमारी गिरारी बैठ चुकी है बढ़िया आसानी से। बेयरिंग भी हमने ये इसमें न्यू डाल दी है। ये इसके गेयर भी काम कर रहे हैं अच्छी तरह से। इसमें हम ऑयल डालेंगे लुब्रिकेट होने के लिए। ये देखिए हमने इसमें फिट कर दी है, हमने गिरारी अच्छी तरह से फिट हो गई है। हमने फिट कर दिया है। और इसका हम अब रिजल्ट देखेंगे, गाड़ी को पैक करके आपको दिखाएंगे। बहुत अच्छा इसका रिजल्ट आएगा। और ऐसी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें, कमेंट करें।